हाय गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ हार्दिक मारू और ये है मेरे फ्रेंड दिव्यस भाई, जो हम ट्रेन में साथ में ही थे, जो मैंने आपसे पहले भी बताया था। आज हम अपना अपना काम करके फिर से एक बार जिस दिन जा रहे हैं ट्रेन से वापस, उसी दिन एक आर के बीच का चक्कर लगाने जा रहे हैं। तो अभी हमें दिखा, हम लोग जा रहे हैं आर के बीच और हम लोग ऑटो में बैठे हुए हैं। हमने ओला लिया है और ओलो में 90 से 95 रुपीज़ का फेयर लग रहा है। तो बने रहिए। अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारा वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बने रहिए।
बहुत गर्मी लग रही है यहाँ पर। समंदर का किनारा एकदम सामने है और हमने सबमरीन की मुलाकात ली, सामने एयरक्राफ्ट वाला म्यूज़ियम था वो देखा, और एक आगे जो म्यूज़ियम था उसका भी हमने मुलाकात लिया। एक चीज़ हमने नोटिस की, यहाँ पर बाथरूम है बट पानी की कोई सुविधा नहीं है। और सबमरीन के अंदर बहुत ही अलग फील हुआ था, बिकॉज़ पहली बार जो चीज़ हम देखते हैं तो उसमें काफ़ी अलग ही फील होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो हमारी चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, आर.के. बीच का मज़ा लेना है तो शाम का मज़ा ले सकते हैं। शाम के टाइम यहाँ पर आइए, बहुत अच्छा व्यूज़ मिलेगा आपको, क्योंकि सन जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में जाता है।